विंडोज़ 7 में प्रॉब्लम ये आती है कि उसका जो आउटपुट है, वहाँ पे जो ऑडियो आउटपुट है वो बंद हो जाता है, ऑडियो आना बंद हो जाता है। तो आपको क्या करना है, ये जो चीज़ है इसको आपको खरीद लेना है। ये 100 से 150 रुपए का आता है, मैंने ऑनलाइन परचेज़ किया हुआ है। ये है ये। ये देख पा रहे होंगे आप, आपको यूएसबी में इसको लगा लेना है, जो भी यूएसबी कंप्यूटर की। और यहाँ पे आपको देख पा रहे होंगे, यहाँ पे आपको एक माइक का ऑप्शन दिया है, ये हेडफ़ोन का ऑप्शन दिया है। तो यहाँ हेडफ़ोन वाले में आपका स्पीकर कनेक्ट कर लेना है। ये 3.5 mm जैक है। इसको कनेक्ट करते ही आपके जो ऑडियो है, वो आपके कंप्यूटर में आने लगेगा। आपको जो है आईडी चलने लगेगा कंप्यूटर में। बहुत सारी प्रॉब्लम क्या होती है कि जो कार्ड है ना, जो पीछे का आउटपुट रहता है हमारे कंप्यूटर का, वो बंद हो जाता है, काम करना बंद कर देता है। तो आपको ये डिवाइस परचेज़ कर लेना है शॉप से, और कुछ नहीं करना है। और इसको यूज़ करते ही, इसको ऑफिस आते ही ये जो प्लग रहता है, आपको कोई भी जावा इंस्टॉल नहीं करने की ज़रूरत पड़ेगी। आप इसको लगाएँगे, उसके पीछे लगाएँगे और आपका परफेक्टली जो है ऑडियो काम करने लगेगा आपके कंप्यूटर में।